इसी के अंदर पावर कनेक्टर है क्या? वो भी सामान तो इसी में मतलब ये लगाना पड़ेगा। यही तो लफड़ा वाला खेलता है जी। कितना सारे सामान दिया है देख रहे हैं दोस्तों। कुछ एक चला जाएगा तो टोटल पावर कनेक्शन नहीं होगा। इसको अपने बैग में रखना अच्छा रहता है। ज़्यादा कोई दिक्कत होगा तो इसमें मेनू चार्ट लिखा हुआ है, सारा चीज़ डिटेल्स इसमें लिखा हुआ है, ठीक है ना। कैसे कनेक्टर बनेगा नहीं बनेगा उसमें सारा डिटेल दिया हुआ है, 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर किस तरह है, ठीक है ना, सारा कुछ है। बट हमें तो याद है, मुझे देखना नहीं होगा। लिंक डालना है क्या? जी है? जी लिंक डलाया था जी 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 मैच ये लगा अलग अलग मैं एक दूसरे यहीं रख दिया है मटेरियल। ये इसमें 50% मटेरियल लगेगा, 50% मटेरियल जो है ना उस साइड का। कहाँ से लिंक होगा ये पास का यहाँ कोई आरटीटी टावर है अच्छा जियो का, वहीं से लिंक है इसका। वो भी आरटीडी साइड ही है। यस कनेक्शन करने से पहले बताइए जी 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 कनेक्शन करने से पहले बताइए जी इसको इधर कर दीजिए, आने जाने का रास्ता है इसके अंदर बैठिए। बस 2 बजे बस ये कनेक्टर, वहाँ थोड़ा गर्मी लग रहा है, फील हो रहा चालू कर दीजिए अच्छी है। नहीं सर ज़रूरत है, बहुत अच्छा वेदर है। ना चालू करना कोशिश कर जाना ना ना अंधेरा में काम भी नहीं हो पाएगा, इससे बेहतर छोड़ लेंगे। इससे क्या ध्यान से देखिए दोस्तों, हर एक स्टेप। कुछ एक गलत हो जाएगा तो टोटल पावर कनेक्टर नहीं बन पाएगा। बैकग्राउंड सामान निकालना क्या चाहिए बोलिए? बाइक लगेगा, टाई कटर लगेगा, इसमें 20-22 दिख नहीं रहा है, जैसा से ये सब। पावर देना जरूरी है, इसलिए तो कमिश्निंग होगा तो नीचे ही कमिश्निंग होगा।
विथ प्लस। हर एक स्टेप को देखते रहिए दोस्तों, कुछ एक मिस हो जाएगा तो टोटल पावर कनेक्टर नहीं बन पाएगा। जो 5G सिम कार्ड भी दिया है ना एरिक्सन की तरफ से, ये देखिए। इसमें टोटल असेंबल का दिया हुआ है ना, स्टेप बाय स्टेप। पोजीशन 1 ब्लैक केबल, पोजीशन 1 ये ब्लैक केबल, एक नंबर 1 and 2, पोजीशन 1 ब्लैक केबल, पोजीशन 2 एंड वाइट केबल, एंड ग्रे, वाइट या अदर ग्रे बोल सकते हो, ठीक है ना। ये है इसका। इसमें जैसे वाइट दिया, ग्रे कलर का भी आता है ना इसका पावर केबल। हाँ, ये मान के चलो ये ग्रे ही है या वाइट है, ठीक है। तो पोजीशन 1 इज ब्लैक, पोजीशन 1 इज ब्लैक, ठीक है ना। देखो यहाँ दिया हुआ है ब्लैक केबल, ब्लैक पोजीशन 1 ब्लैक, ठीक है ना। ये है, अब इसको इसमें डाल देना है। ये इस तरह, ये इस तरह, ये जाकर के अंदर में जाके एक साउंड भी किया, लॉक हो गया। हाँ लॉक हो गया, अब ये नहीं आएगा, ये अब कभी भी उल्टा नहीं लग सकता। ये हो गया। अब उसके बाद मुझे इस पर सिंगल लाइन, ठीक है, ये रहा, ये डबल लाइन, ये डबल खाते में बैठेगा, ठीक है। इसको इस तरह देना है,
ठीक है, सेम टू सेम। और उसके बाद फिर इसको ये रहा। अभी ये फाइनल लग गया। अब ये इसको स्ट्रेट रखने के लिए, ठीक है, ये आ जाएगा और ये इसके नीचे, ठीक है। अब इस मेन काम इसका ये है, क्या है बता रहा हूँ। इससे पहले निकाल देना है सही से देखने के लिए। इस कैप को आउट कर देना है, ठीक है। इस रबर को भी निकाल देना है, ये आना है। अब ये लाइन, ठीक है, ये लाइन और यहाँ एरो मार्का, दोनों ठीक है? सीधा सीधे भी जाएंगे। एकदम स्ट्रेट में, ठीक है, एकदम स्ट्रेट में। और हार्ड पुश, पूरा ये माल यहाँ तक सट जाएगा। कैसे? एक साउंड भी किया ना। हाँ, जैकिन हुआ, ये अपना साउंड पकड़ लिया, ये सेंटर आ गया। अब ये क्या है, डायरेक्ट रेडियो में लगेगा। रेडियो में लग जाएगा। नो नेगेटिव पॉजिटिव लॉन्ग साइड, एकदम एग्जैक्ट जगह लगेगा, ठीक है। अभी इसे रबड़ को दे देना है जो केवल ये भागे नहीं, नीचे से टाइट देने के लिए। बैठ गया। ये टेप को पहले ऊपर डाल देना है, इसके बाद ये यहाँ से इसको टाइट करना है, बट इसको पहले हटा लेना है। अब ये जितना टाइट होगा उतना ये केबल को खींच के रखेगा ऊपर तरफ ना। पकड़ लेगा। ये रबड़ जो है जितना ये टाइट होगा वो इस तरह वो रबड़ को और केबल को टाइट करता चला जाएगा, नीचे आने की संभावना खत्म हो जाएगी, ठीक है। अभी फ़िलहाल मैं हाथ से दे रहा हूँ, इसके बाद मैं इसे स्पिनर से दूँगा। ये यहाँ इसको पकड़ना है, में रेडियो लगा दे रहे। बस ये टाइट हो चुका है, ठीक है। और लास्ट में उसको थोड़ा जल्दी लाइए तो कनेक्टर रेडिएटर लगा रहा है। कनेक्टर को सिप रखने के लिए कि कहीं लड़ ना जाए, ख़राब ना हो जाए, इसे बस ये लगा करके ये जैसा करके इसे टाइट कर देना। फाइनली ये पावर केबल बन गया। कनेक्टर इज कंप्लीट। ओके, हमारे भैया की आप ही हैं जी।